अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अरसलान और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कफ के बारे में कि कफ क्या है। उर्दू में इसको खांसी कहते हैं। और कफ क्या है, उसके कॉमन और अनकॉमन कॉजेज क्या हैं और होम्योपैथी में कौन सी इफेक्टिव रेमेडीज हैं जो कि हेल्पफुल हो सकती हैं इसको नेचुरली ट्रीट करने के लिए। सबसे पहले हम जानते हैं कि कफ क्या होती है। कफ आपकी बॉडी का एक रिफ्लेक्स एक्शन है जो आपके थ्रोट को क्लियर करता है ताकि जो आपकी बॉडी में इरिटेंट्स हैं या म्यूकस है उसको इजेक्ट किया जा सके। और खांसते वक्त या कफ करते वक्त आपके जो लंग्स में एयर होती है उसकी एक्सपल्शन जो है बहुत रैपिड होती है, यानी कि बड़ी तेजी से आपके फेफड़ों से हवा जो है वो बाहर खारिज होती है खांसते हुए, क्योंकि जोर लगता है, प्रेशर होता है। अब हम चलते हैं कि कफ के कॉजेज क्या होते हैं। पहले हम कॉमन कॉजेज देख लेते हैं जो कि डेली रूटीन में कॉमन कॉजेज हो सकते हैं। सबसे पहले उसमें जो कॉज है वो है कॉमन कोल्ड, यानी कि ठंड की तरफ एक्सपोजर हो तब भी आपको कफ हो सकती है। सेकेंडली, इन्फ्लुएंजा या फ्लू में आपको कफ जो है डेवलप हो सकती है। थर्डली, एस्थमा, जिसको लोग एस्थमा भी कहते हैं, उसमें आपको डिफिकल्टी होती है ब्रीदिंग में, जिसकी वजह से इरिटेशन होती है और कफ प्रोड्यूस होती है जिसकी वजह से खांसी हो सकती है। जो नेक्स्ट कॉज है वो है GERD, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। और ब्रोंकाइटिस की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। और लास्ट जो कॉमन कॉज है वो है निमोनिया, निमोनिया की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं कफ के अनकॉमन कॉजेज की तरफ। उसमें सबसे पहले ट्यूबरकुलोसिस है, यानी कि टीबी, जिसमें आपको खांसी भी हो सकती है और ब्लड स्टेन जो म्यूकस है वो भी आ सकता है, यानी कि खून मिला म्यूकस जो है वो भी आ सकता है। और एलर्जिक राइनाइटिस की वजह से भी कफ हो सकती है। अगर आप जानना चाहते हैं कि एलर्जिक राइनाइटिस क्या है और उसका होम्योपैथिक ट्रीटमेंट क्या है तो उस पर भी एक वीडियो मैंने बनाई है जिसको आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। नेक्स्ट कॉज साइनसाइटिस और टॉन्सिलाइटिस भी एक कॉज हो सकता है। फिर क्रूप क्रूप कहते हैं आपके वोकल कॉर्ड्स के अराउंड इन्फ्लामेशन हो जाती है, जिसकी वजह से इरिटेशन कॉज होती है और उसकी वजह से आपको खांसी होती है। और लेरिंजाइटिस, यानी कि आपके लेरिंक्स में इन्फ्लामेशन हो जाती है और वोकल कॉर्ड्स जो है ओवर यूज होने की वजह से इन्फ्लेम हो जाते हैं, उसकी वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। फिर स्मोकिंग की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है, यानी कि उसको स्मोकर्स कफ कहा जाता है। और मैरिजुआना अब्यूज और एडिक्शन की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। फिर चिकन पॉक्स की वजह से आपको खांसी हो सकती है। मीजल्स की वजह से आपको खांसी हो सकती है, क्योंकि ये दोनों वायरल इन्फेक्शन होते हैं जिसकी वजह से खांसी आपको हो सकती है। अगर आपको हार्ट फेलियर हुआ है तब भी आपको खांसी हो सकती है। COPD की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है, यानी कि क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज की वजह से भी आपको खांसी हो सकती है। तो दोस्तों अब हम चलते हैं कि होम्योपैथिक रेमेडीज की तरफ कि कफ के लिए कौन सी होम्योपैथिक रेमेडीज हैं। इससे पहले कि मैं आपको होम्योपैथिक रेमेडीज बताऊं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि होम्योपैथिक मेडिसिन तभी हार्मलेस हैं जब आप उनको कॉम्पिटेंट होम्योपैथिक डॉक्टर की एडवाइस पे लें। मैंने देखा है कि सोशल मीडिया जैसे फेसबुक है उस पे जो लोग डॉक्टर नहीं है वो भी मेडिसिन प्रेस्क्राइब कर रहे होते हैं, जिसकी वजह से मरीज को जो है तकलीफ उठानी पड़ती है। तो इसके लिए जो वर्ड यूज करते हैं आप जानते होंगे कि क्वैक का वर्ड यूज किया जाता है। इसीलिए जो लोग प्रैक्टिशनर नहीं है उनसे आप मेडिसिन प्रेस्क्राइब करवा के अपना सत्यानाश ना करवाएं। बेहतर ये है कि आप कॉम्पिटेंट होम्योपैथिक डॉक्टर से एडवाइस लें, उसके बाद होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करें। तो दोस्तों अब हम चलते हैं होम्योपैथिक रेमेडीज की तरफ। सबसे पहली जो रेमेडी है वो है एकोनाइट। एकोनाइट तब प्रेस्क्राइब की जाती है जब कि एक्सपोजर टू कोल्ड की वजह से आपको अगर खांसी होती है, यानी कि सर्दी लगने की वजह से अगर आपको खांसी हो जाती है तो एकोनाइट एक आइडियल मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन जो है वो है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया की जो की सिम्टम है या की इंडिकेशन है इस मेडिसिन की वो है ड्राई कफ, यानी कि खुश्क खांसी होती है। और ये निमोनिया में भी एक हेल्पफुल मेडिसिन है। और कई दफ़ा आपका जो म्यूकस है या फ्लेम है उसमें ब्लड जो है वो आता है। और कई दफ़ा खांसते हुए चेस्ट पेन होती है और कई दफ़ा इतनी सिवियर हो जाती है कि मरीज खांसते हुए अपनी चेस्ट को होल्ड कर लेता है। तो दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है ड्रोसरा। ड्रोसरा में भी ड्राई कफ पाई जाती है, लेकिन इसमें जो की सिम्टम है वो ये है कि रात के वक्त आपको खांसी अगर स्टार्ट होती है जब आप लेटते हैं तब ये बहुत ही अच्छा असर करती है।
और अगर मीजल्स में आपको खांसी हो गई है तब भी ये एक आइडियल मेडिसिन है, बहुत अच्छा असर करेगी। जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है एंटीमोनियम टार्ट। ये भी बहुत अच्छी मेडिसिन है कफ के लिए। इसमें जो की सिम्टम है वो है रैटलिंग कफ, यानी कि खड़खड़ाहट वाली खांसी अगर आपको है तो उसमें एंटम टार्ट बहुत अच्छा असर करेगी। इसमें भी चेस्ट पेन पाई जाती है और जो आपका म्यूकस है या फ्लेम है उसको इजेक्ट करने के लिए काफी जोर लगाना पड़ता है, बहुत मुश्किल होती है। और डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग यानी कि सांस लेने में भी मुश्किल इसमें पाई जाती है। जो नेक्स्ट मेडिसिन है होम्योपैथी में वो है एपिकॉक। एपिकॉक भी बहुत अच्छी मेडिसिन है कफ के लिए। इसमें मुश्किल सांस आता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ पाई जाती है और जो म्यूकस है उसको इजेक्ट करने में बड़ी डिफिकल्टी होती है और नौजिया और वॉमिटिंग भी हो सकती है कफ के साथ, यानी कि मतली और उल्टी होने के भी चांसेस हैं। कई दफा मतली होती है, कई दफा उल्टी भी हो सकती है मरीज को खांसी के साथ साथ। जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है सेम्ब्यूकस। सेम्ब्यूकस भी बड़ी अच्छी मेडिसिन है लेकिन ये चिल्ड्रन में बहुत अच्छा असर करती है और चिल्ड्रन में अगर खांसी पाई जाती है तो इसकी जो की सिम्टम है वो है कि रात को खांसी इतनी होती है कई दफा बच्चे को कि बच्चा उठ के बैठ जाता है खांसते खांसते, और रात का जो वक्त होता है वो बड़ा मुश्किल होता है उस बच्चे के लिए। जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है हीपरसल्फ। हीपरसल्फ भी बहुत अच्छी मेडिसिन है कफ के लिए। ब्रोंकाइटिस में अगर आपको कफ है और आपका जो फ्लेम है या बलगम है वो येलो है और इसमें भी रैटलिंग जो है कफ पाई जाती है, यानी कि खड़खड़ाहट आपके सीने में हो सकती है। और एक्सपोजर टू कोल्ड एयर यानी कि ठंडी हवा से अगर आप ठंडी हवा में जाते हैं तो आपकी तकलीफात बढ़ सकती हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है आर्सेनिकम एल्बम। ये एस्मेटिक कफ के लिए बहुत आइडियल मेडिसिन है और जो इसकी की सिम्टम्स हैं उसमें विस्लिंग जो है, सीटी की आवाज़ जो है आपकी चेस्ट से आ सकती है और टाइटनेस की फीलिंग जो है आपके चेस्ट में महसूस होती है और डिफिकल्टी होती है आपको सांस लेने में, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ जो है वो भी पाई जाती है। और जो की इंडिकेशन है इसको इंडिकेट करने का वो है रेस्टलेसनेस, यानी कि रेस्टलेसनेस बहुत ज्यादा पाई जाती है बाकी सिम्टम्स के साथ। तो दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो भी बड़ी अच्छी मेडिसिन है और वो GERD यानी कि गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज में दी जाती है। अगर उसकी वजह से आपको खांसी है और आपके जो पेट में गैस जो है बहुत ज्यादा हो गई है और उसकी वजह से आपको नौजिया या वॉमिटिंग भी हो सकती है और सावर या बिटर या खट्टी बेल्चिंग यानी कि डिकार भी आपको आ सकते हैं। ये इसकी की इंडिकेशन है और इसकी वजह से आपको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ यानी कि सांस लेने में मुश्किल भी पेश आ सकती है। दोस्तों नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है काली बाइक्रोम। काली बाइक्रोम बहुत अच्छी मेडिसिन है, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है और इसकी की सिम्टम जो है इसमें जिद्दी किस्म की खांसी होती है और जो म्यूकस का डिस्चार्ज होता है वो रोपी नेचर का होता है, यानी कि रस्सी की तरह का म्यूकस का डिस्चार्ज होता है। तो दोस्तों लास्ट मेडिसिन जो है वो है बेलाडोना। बेलाडोना में ड्राई कफ पाई जाती है और जो की सिम्टम इसको इंडिकेट करती है वो है बार्किंग कफ, यानी कि मरीज जब खांसता है तो ऐसा लगता है जैसे कुत्ते के भौंकने की आवाज आ रही हो और मरीज का खांसते वक्त जो चेहरा है वो रेड हो जाता है। दोस्तों ये थी आज की डिस्कशन कफ के ऊपर। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और दूसरे होम्योपैथिक डॉक्टर्स के साथ इसको शेयर करें और ये इंफॉर्मेशन पर्पस के लिए मैं आपको फिर बता रहा हूँ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अपना ख्याल रखिएगा, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी।